convocation today where students are, you know, showcasing their collection. So tell us firstly about your association and about, you know, the hair, makeup, look of Bharat and Doris in totality. So when it comes to Bharat and Doris, the BNT, that I think that they are the most pioneer of India, and I've been associated with them from last 18 years. I think so. Nobody can touch them. They are very senior, and me and Doris goes a long way. I take her as a mother, and I think so. She's done a fabulous job, and they're the first Indian makeup artist, you can say, that will organize their own award function. They're very relaxed people who thinks about their own fellow competitors, but I think Doris has got a very large heart, and plus her, recently, like 5 years back, she launched her jewelry, which is like mind-blowing, and you guys, you need to see to believe how gorgeous sets that she makes. And I think so overall the personality, I think they're a very beautiful human being, both husband and wife, and they have given a lot to our industry. I think my fashion shows are incomplete without them. My association from last 8 years, like I said before, that they do all my shows until date, it's become like a family bond completely. So every year when she does this kind of a show, that she always invites me to judge, and I'm looking forward for a wonderful show. I hope the best person will take up the prize. Thank you. You've also been an integral part of Bharat and Doris, and you're here today for the convocation. What is it you're expecting, and what is it you have to say? Thank you very much for calling me to be a part of your graduation day. I remember when I started off and somebody guiding me perfectly from understanding what makeup is and how you're supposed to take it forward while you're modeling is something that they have taught me beautifully. And who else other than them who can guide the upcoming makeup artists and hair people to have that respect and that perfect knowledge is them. So what is that you're expecting today? Of course, you've seen how extensive and how legendary they are with their hair and makeup. When you're learning from the best, you can only expect the best. So that's what I'm expecting. Thank you very much. For the graduation day, what do you expect and what do you want to say about their association with them? I've worked with them in 96-97. I know that the kids today मेकअप सीखने आए और हेयर स्टाइलिंग सीखने तो वो अपग्रेड करेंगे इतना गारंटी मुझे तो बस उनको फोकस करना चाहिए मेकअप पे और हेयर पे जिस तरह से मतलब जो सीखा थे दादा पर दादा का टेक्निक इजी होता है और जल्दी लर्न कर सकते हैं और डोरिस का भी वही टेक्निक है तो मुझे लगता है फ्यूचर हो सकता है उसे नहीं मेकअप और हेयर प्रोफेशनल यही बोलूँगा कि मेकअप का जो आजकल जो उनके ब्रांड है वो अच्छे खासे उन्होंने बनाए हुए और दादा को जिस चीज़ का नॉलेज है इसलिए उन्होंने ब्राइडल के क्या लगे फैशन के क्या लगे के मेकअप वो उन्होंने टेक्निक अच्छी तरह से हैंड ओवर किए हुए लोगों को और अच्छी तरह से मतलब आप कर सकते हैं इजीली यूज़ कर सकते हैं कोई आपको मिक्सिंग या कुछ करने की जरूरत नहीं उन्होंने शेड्स बहुत अच्छे लिपस्टिक शेड लोशन बोलिए हर चीज़ उनकी अच्छी है मैंने एक पेशवाई लुक किया हुआ है और एंगर जो रिसेप्शन लुक किया हुआ है और सर के हाथों से हम जो सीखते हैं बहुत अच्छी तरह से सीखते हैं वो बहुत अच्छी तरह से हमें सिखाते हैं माय नेम इज़ गौरी चंद्रकांत मैं जब यहाँ पे आई थी मुझे मेकअप का लिटिल बिट भी नॉलेज नहीं था बट बिकॉज ऑफ भरत सर एंड डॉरिस मैम मैं अभी यहाँ तक पहुँची हुई हूँ मैंने जो लुक किया है मेट गाला लुक किया है प्रियंका मेरा नाम काजल है भरत एंड डॉरिस बहुत यहाँ का एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा है मैं जब से यहाँ पे आई हूँ आने से पहले मुझे ऐसा लगा था कि कैसे सीखूँगी कैसे कर लूँगी लेकिन सब लोग बहुत अच्छे हैं बहुत स्वीट है कंफर्ट फील होता है सबसे अच्छी चीज़ है कि आप कंफर्ट फील करते हैं यहाँ पे एंड सभी लोग बहुत अच्छे से सिखाते हैं सर एंड मैम पूरा ध्यान एक एक स्टूडेंट के ऊपर होता है सबसे अच्छी चीज़ हमें यहाँ पर मिली है और अभी जो मैंने लुक किया है वो रिसेप्शन पार्टी लुक है तो थैंक यू हेलो माय नेम इज़ देविका वंजारे और मैंने रिसेप्शन पार्टी लुक किया है और भरत एंड डोरिस में आने से पहले मुझे कॉन्फिडेंस नहीं था कि मेरे को इतना मेकअप आता है पर इधर आने के बाद मैं बहुत कुछ सीख चुकी हूँ और ये जो है ना एटमॉस्फेयर इट इज़ लाइक फैमिली वाली फील आती है इधर आके एंड बहुत कुछ सीखा है Hi, my name is Swati Advani and I'm from Nagpur. Experience in Bharat and Doris has been fabulous.
we have learned everything from basic hairstyles to advanced hairstyle. The main thing which we come to experience here is the experience which Bharat sir and Doris ma'am share with us. I think that is really commendable, and the atmosphere and all the staffs are really, really helpful, and they do guide us in all the directions. So I'm glad I chose Bharat and Doris. Hi, my name is Kavya Musani. Maine Arabic Bride ki hai aaj. और यहाँ भारत एंड डॉरिस में आने से पहले ज़रा भी कुछ भी कॉन्फिडेंस नहीं था मेकअप के बारे में और हेयर के बारे में कुछ भी नहीं पता था. बट यहाँ के हर चीज़ ए टू जेड मतलब ज़ीरो से शुरुआत की हमने और अब जाके यहाँ तक पहुँचे. एंड इट्स रियली बेस्ट एकेडमी इन द टाउन एट द मोमेंट. हाय, माय नेम इज़ सारिका सिंह एंड माय एक्सपीरियंस इज इन बीएनटी इज टू गुड थैंक्स टू बाबा. आपकी जो लुक है, मेरी लुक है, मैंने आज क्रिश्चियन ब्राइड की है. अच्छा, एकेडमी है, दोनों सर और मैडम बहुत अच्छे से हमारे साथ में पेश आते हैं, बहुत अच्छी तरह से सिखाते हैं, और उनकी तरह एकेडमी पूरे वर्ल्ड में या पूरे इंडिया में कहीं नहीं है. स्टूडेंट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड, ऑल ओवर इंडिया आते हैं. क्या स्पेशल है आज भारत नोटिस स्पेशल? ऐसा लग रहा है जैसे कि हमारा खुद का एग्ज़ाम है. उनसे ज़्यादा टेंशन हम लोगों को आया हुआ है, क्योंकि जो स्टूडेंट्स हैं वो सिर्फ इंडिया से नहीं बाहर से आए हुए हैं. उनका ज़्यादा मेरे को मतलब टेंशन आता है कि किस तरीके से उनको हम सिखाएं, कैसे उनको समझाएं. मगर हमेशा मेरा जो एकेडमी में जितने भी स्टूडेंट्स आते हैं वो अच्छी तरीके से सीखते हैं. और ये टाइम का भी जो मेरा बैच था इट वॉज़ फैंटास्टिक बैच. और मुझे ऐसा पता ही नहीं चला कि कब 40 डेज निकल गया. ऐसा लग रहा है कि कल ही क्लास चालू हुआ है. और इट्स अ वेरी टास्क, बड़ा काम होता है स्टूडेंट्स को सिखाना, क्योंकि हर एक का अलग अलग नेचर होता है, हर एक का अलग अलग थिंकिंग होता है कि हमको ये चाहिए, क्योंकि वो अलग कंट्री से आते हैं, उन लोगों का जो डिमांड होता है अलग होता है. तो उनको हम फुलफिल करते हैं और हमको बड़ा मज़ा आता है उनको सिखाने से. जी, आप क्या कहना चाहेंगे? 40 डेज की ट्रेनिंग होती है हेयर और मेकअप की, बड़ी टफ होती है, लेकिन हम फुल गारंटी देते हैं स्टूडेंट्स को कि आप यहाँ पर रॉ आए हैं लेकिन यहाँ से बहुत कुछ लेके जाएंगे. और ब्यूटीफुल मेकअप, अच्छा हेयर स्टाइल जो डॉरिस सिखाती है, मैं सिखाता हूँ, पूरी तरह 100% उनको गारंटी हो जाता है कि एंड ऑफ द डे कि हमने यहाँ से कुछ अच्छा किया. मैं आप लोग को और एक बात बताना चाहूँगी, जब से मैंने अपना एकेडमी स्टार्ट किया है, जब भी मेरा ये एग्ज़ाम का डे होता है और मेरा शो होता है, उस टाइम रोहित जो है, रोहित वर्मा, हमेशा मुझे इतने सारे ड्रेसेस भेजते हैं मेरे स्टूडेंट्स के लिए. मतलब इट्स अ वेरी वेरी बिग थिंग कि उनका नए ड्रेसेस, उनके नए कलेक्शन हमको भेजता है, जिससे मेरा पूरा एक लुक कंप्लीट होता है. तो उसके लिए मैं थैंक यू बोलना चाहूँगी मेरे रोहित वर्मा को. थैंक यू रोहित. And Ali, I love you, Alicia. This time, all the students from your academy, I love them. They are so nice, so beautiful. And I'm telling you, I'm going to help you. You have to push them for the Miss India, Miss World, Miss Universe. Thank you, Ali. And one of my best student, जो अजय शेलार है, काफी सालों से हमने साथ में काम किया, मेरे से भी कुछ सीखा है, पंडित दादा से सीखा है. आज वो मुकाम पे इतना पहुंच गया, बहुत अच्छा काम कर रहा है और आज यहाँ पर आया है. हाँ, अजय शेलार मेरे लिए मेरे बेटे जैसा है, क्योंकि जब उसने काम स्टार्ट किया था तो मेरे रूम में ही सोता था, वो बहुत डरता था अकेले सोने के लिए. और आज वो इतना बड़ा बन गया है, वो शिल्पा शेट्टी का पर्सनल मेकअप आर्टिस्ट है. और नॉट ओनली शिल्पा शेट्टी, इन बॉलीवुड ही इज डूइंग वेरी वेल. सो ऑल द बेस्ट अजय शेलार. फ्री हैंड भी होता है, क्योंकि जो 40 डेज में हम उनको सिखाते हैं तो उनकी काफ़ी चॉइस होती है उसमें कि उनको क्या करना है. तो मैं उनसे पूछती हूँ, तो आजकल क्या हो गया, 99% सब लोग अपने चॉइस लेते हैं कि हमको ये करना है, वो करना है. तो एज अ स्टूडेंट, एज अ टीचर, हम उनको बोलते हैं ठीक है आप कर रहे हैं तो उसको प्रॉपर करना. तो ये उन लोगों की चॉइस है, उन्होंने जो आज किया है, क्योंकि उनको फ्रीडम देना बहुत ज़रूरी है. और उनको आज मैंने एक अच्छा और एक प्लेटफॉर्म दिया है. जैसे आज उनका ये ख़त्म होगा सर्टिफिकेट डे, उनको 5th and 7th को एक बहुत बड़ा शो करने के लिए मिल रहा है, जो मुझे रोहित वर्मा के यहाँ से मिला गया है. फेस्टिवल सीजन बस शुरू ही हो गया और बहुत अच्छा खासे मैंने टिप दिए उनको कि एक अच्छा
ब्यूटीफुल मेकअप होना चाहिए, नॉट लाउड. आजकल एकदम सटल नेचुरल मेकअप का स्टाइल चल रहा है. ऑफकोर्स लिप्स के लिए आप जा सकते हैं बोल्ड लुक और लॉन्ग लाइनर और शिमरी आईज, शिमरी चीक्स, बहुत अच्छा मेकअप, सटल नेचर बट ग्लोइंग. ये तो हो गया स्टूडेंट्स के लिए, मगर फेस्टिव सीजन है तो मैं सब लोगों को एक टिप्स दूंगी, मेकअप लाइट कीजिए जो आप कैरी कर सकते हैं, बट कीजिए मेकअप, थोड़ा मेकअप कीजिए, ब्यूटीफुल मेकअप कीजिए. हेयर जो आपको सूट होते हैं या तो ओपन रखिए या टाइड अप कीजिए, बट मेकअप 100% आपने करना चाहिए प्रेजेंट लगने के लिए. आपकी फेवरेट लुक जो आज के लिए, अगर सब स्टूडेंट फेवरेट होते हैं पर एक आज का, हाँ आज का मेरा सबसे बेस्ट लुक मेरी एक स्टूडेंट है गौरी करके, उन्होंने बहुत हिम्मत करके मेरे को पूछा कि मैम सब लोग ब्राइड लुक कर रहे हैं, फैशन लुक कर रहे हैं, तो मैं एक मेट गाला लुक करूं क्या. तो मैंने उसको समझाया मेट गाला लुक मतलब क्या होता है, एक थीम दी जाती है जिसके ऊपर उनको एक लुक दिया जाता है. तो उसने बोला हाँ मैं वो करना चाहती हूँ. तो उसको मैंने पूछा कि आपका थीम क्या है, तो उसने सीधा बोला कि मुझे 2019 का मेट गाला लुक जो प्रियंका ने किया था उसको मिलता जुलता मैं करना चाहती हूँ. तो मैंने कहा क्यों नहीं, एक्चुअल में देखा जाए तो इन चीज़ों के लिए हमको सपोर्ट करना चाहिए, सिर्फ ब्राइड ब्राइड का उनको ये नहीं करना चाहिए. तो उन्होंने आज वो लुक अचीव किया एंड आई एम वेरी हैप्पी विथ हर लुक. थैंक यू. भारत जी आपका फेवरेट लुक? मेरा फेवरेट लुक सभी फेवरेट लुक है, क्योंकि स्टूडेंट ने जो जीरो से शुरू किया और आज 40 डेज कंप्लीट हुए और फाइनल डे है, मैंने देखा सब ने एक से एक मेकअप किया, अच्छे हेयर स्टाइल किए और सबके मॉडल बेहतरीन लग रही, तो मेरे लिए ऑल लुक्स आर बेस्ट. हाँ एक्चुअल में देर इज नो वन लुक, एक्चुअली ऑल आर लुक्स गुड, बट जो फेवरेट पूछ रहे हैं तो मुझे मेट गाला लुक अच्छा लगता है. थैंक यू.